ये क्या है? ओ हो, एक देखो खतरनाक जानवर को जेसीबी लेकर जा रही थी और ये बीच में टाइगर आ गया है। इसने टाइगर ने जेसीबी का रास्ता रोक लिया है। टाइगर भाई साहब अलग हट जाओ, जाने दो इस खतरनाक जानवर को, ये गंदा जानवर है। तुम अलग हट जाओ, यहाँ खेल लो और इसको वापस इसमें लोड कर लेते हैं। जेसीबी चलो चलो, तुम्हारा रास्ता खाली करवा दिया है। चलो चलो वापस इधर से मुड़ जाओ, इधर से मुड़ जाओ। और देखो ये रोड जा रहा है, ये इस रोड से जाना तुम। चलो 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 चलो, इसको ऊपर कर लो और इसको यहाँ से लेकर जाओ, जंगल में दबा के आना, इसको कुएं में फेंक के आना। चलो चलो। ओहो, ये क्या बेबी, तुम यहाँ रोड पे क्यों लेटे हो भाई? यहाँ पर बैठ जाओ, यहाँ बैठो अपने प्यारे हाथी के साथ, यहाँ खेल लो तुम। और जेसीबी को यहाँ से जाने देते हैं। जेसीबी जेसीबी चलो भाई, चलो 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 चलो, तुम लेकर जाओ इसको, खतरनाक जानवर को जंगल में लेके जाना, गड्ढे में दबा के आना। बाय बाय। चलो स्पाइडरमैन अब हट जाओ, तुम हट जाओ, हट जाओ। इन दोनों जानवरों को यहाँ से लेकर जाने दो। तुम यहाँ बैठो और इन बच्चों की सबकी देखभाल करो, सब इनकी रक्षा करो, कोई इनको आकर परेशान न करे। और हम इन दोनों को जानवर को, एक टाइगर है इसको इसमें लोड कर लेते हैं, सुपर कार में, और इस वाले डायनासोर को भी इसी में ही लोड कर लेते हैं। चलो चलो कार, तुम मुड़ जाओ, पीछे को मुड़ जाओ, वापस मुड़ जाओ, इधर से मुड़ जाओ और जाओ जाओ, इनको लेकर जाओ, जंगल में लेकर जाना। जाओ, कुएं में फेंक के आना, जंगल में बहुत बड़ा कुआं है, यहाँ से जाओ, इसको कुएं में फेंक के आना। जाओ, बाय बाय, टाटा। ओहो, कितनी प्यारी ट्रेन। ओहो हो, ये क्या है? यहाँ तो बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है, एक दूसरी ट्रेन पटरी पर आकर खड़ी हो गई है। और देखो यहाँ पर तो घोड़े का भी किसी ने चोट पहुंचा दी है, ये गिर चुका है रेल की पटरियों पे। और देखो हमारी थॉमस ट्रेन अकेली खड़ी है, इसके तो डब्बा। ओहो हो, ये देखो, ये हल्क ने एक देखो ये उठा रखा है, हमारी ट्रेन का एक ये उठा रखा है गट्ठर लकड़ियों का। और देखो ऑयल टैंकर कहाँ पड़ा हुआ है। ओहो हो, पेंगुइन तुम भी पागल हो गए हो, पीछे हट जाओ, तुम्हें चोट लग जाएगी वरना, पीछे हट जाओ। और देखो ये स्पाइडरमैन है, और ये देखो एंटमैन तो सोया हुआ है। भाई तुम बैठ जाओ, खड़े हो जाओ। अरे गाय तुम भी पागल हो गई होगा, चलो चलो तुम बाहर आओ के अपना चारा यहाँ पे खाते रहो। और हट जाओ भाई, तुम दूसरी वाली ट्रेन यहाँ से हट जाओ, तुम तो बिना पटरी के ही चल लेती हो। चलो चलो जाओ यहाँ से जाओ और हट जाओ। घोड़े राजा तुम भी हट जाओ, यहाँ खड़े होकर ट्रेन का नजारा देखना, कितनी प्यारी ट्रेन है। चलो चलो, तुम्हारी तो पिटाई करनी पड़ेगी हल्क, तुम्हारी तो बहुत पिटाई करनी पड़ेगी। छोड़ दो इसको, छोड़ दो, ये ट्रेन इसको लेकर जाएगी, इस लकड़ी के गट्ठर को यहाँ से लेकर जाएगी दूसरे देश में। इसको जाने दो, इसको परेशान मत करो। और ये ऑयल टैंकर को भी ऑयल लेकर जाएगी यहाँ से। जोड़ जाओ, इसको वापस जोड़ लेते हैं हम यहाँ से। तुम भी जुड़ जाओ भाई, तुम भी जुड़ जाओ और अपनी ट्रेन को यहाँ से जाने दो थॉमस ट्रेन को। वाह, चलो इसको चालू कर देते हैं। चलो थॉमस ट्रेन तुम जाओ, वाह, चले जाओ, लेकर जाओ। वाह, कितनी प्यारी हो तुम, वाह, चलते जाओ, देखो कितनी प्यारी लग रही हो तुम। वाह, बहुत मजा आ रहा है। चलो। और देखो स्पाइडरमैन, देखो हमारी ट्रेन तो जान। ओहो, इसने ट्रेन का डिब्बा तो गिरा दिया, ऑयल टैंक का डिब्बा तो गिरा दिया। ओहो हो, कोई बात नहीं, इसको यहाँ रख देते हैं और ये ट्रेन के गट्ठर को लेकर जा रही है। देखो हल्क कितनी अच्छी लग रही है ना ट्रेन, तुम इसको परेशान करते रहते, पागल हो गए। हट जाओ, दूर हट जाओ यहाँ से, जाने दो अपनी ट्रेन को। चलो, बंद हो जाओ। और होश, तुम चलो यहाँ गाय के पास रहो और गाय का चारा खाते रहो, गाय के साथ में चारा खाते रहो। यहाँ पे लड़ाई धक्का मुक्की मत करना। ओहो, देखो कितना प्यारा हाथी है, आज तो ये घर से बाहर आया है खेलने के लिए। वाह, चलो बाहर आ जाओ, खेल लो। ये देखो कितना प्यारा मिक्की माउस भी है तुम्हारे साथ, डक। वाह, और देखो ये कितना प्यारा है भाई। वाह, तुम तो डपली बजाते हो। ओहो, कितनी, अरे हेलीकॉप्टर तुम उल्टे कहाँ जा रहे हो भाई? यहाँ से सीधे हो जाओ और उड़ कर जाओ। चलो तुम्हारे हेलीपैड पर लेकर जाएंगे। चलो, ये रहा तुम्हारा हेलीपैड, यहाँ खड़े हो जाओ, यहीं पे रहना, बिल्कुल यहाँ से हिलना मत। ओहो, यहाँ पे कितना प्यारा घोड़ा खड़ा हुआ है। वाह, रोड पे खड़ा हुआ है। और देखो ओहो, इसके आगे तो एक ट्रक भी खड़ा हुआ है, ये खाली ट्रक है। अरे तुम चले जाओ भाई, चले जाओ, रास्ता जाम मत करो यहाँ से। जाओ, घोड़े को भी रास्ता दो, जाने दो। जाओ, बाय। देखो कितने प्यारे टॉयज है यहाँ पे। देखो ये बच्चा ये लगा रहा है, ये देखो ये सुंदर सा बच्चा है, देखो पागल हो गया ये बच्चा। कितने सारे टॉयज है यहाँ पे, लेकर देखो लगा रहा है, इसने सारे लाइन से लगा दिए। चलो बच्चों, कल मिलेंगे अगली वीडियो में। बाय।